घने जंगल में एक जादुई कुआं था, जहां एक चुड़ैल, मगरमच्छ, जिन्न और बंदर एक खजाने की तलाश में पहुंचे। बंदर सबसे चालाक था, उसने सबको एक दूसरे के खिलाफ कर दिया। चुड़ैल ने जिन्न पर जादू कर दिया, मगरमच्छ ने चुड़ैल पर हमला कर दिया और जिन्न ने बंदर को पेड़ से नीचे गिरा दिया। अचानक कुएं से एक आवाज आई, असली खजाना तुम में से कोई एक है। सब चौंक गए। कौन? क्यों? जैसे ही बंदर ने खजाने को छूने की कोशिश की, वह धुएं में बदलकर गायब हो गया। रहस्य आज तक नहीं सुलझा कि असली खजाना क्या था।